हेलो गाइस, मेरा नाम है नवीन कुमार और आज मैं अपने 3XO के बारे में थोड़ा बहुत आपको बताने वाला हूँ। मुझे इसको लिए हुए लगभग हो चुके हैं तीन से चार महीने हो चुके हैं। और अभी इसमें एक समस्या आ रही है। क्या है कि इंजन के अंदर नॉइस आ रही है, मतलब कि आवाज़ बहुत लाउड आ रही है। तो मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। और इसकी जो बेल्ट है, जो अपनी पावर बेल्ट जिसे हम कहते हैं, जैसे हम रेस मारते हैं तो इसमें पावर बनती है, वो बेल्ट भी थोड़ा बहुत मिस्टेक कर रही है यहाँ पे। तो वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कैसी साउंड आती है इसमें। और गैस, अगर आपके पास 3XO है MX1 मॉडल, तो आप कृपया करें मुझे बताएं कि अगर आपकी गाड़ी में यही सेम इशू है या साउंड आ रहा है तो क्या प्रॉब्लम है वो। और अभी मैं इसको शोरूम में लेके जाने वाला हूँ, रास्ते में चल रहा हूँ अभी। और फिर देखते हैं वहाँ पे क्या दिक्कत है, वो बताएंगे। और यहाँ पे जो किलोमीटर आप देख पाएंगे, 5606 किलोमीटर ये चल चुकी है अब तक। और फर्स्ट सर्विस जो नॉर्मल चेकअप जो होता है वो उसकी हो चुकी है। तो अभी क्या है कि पता चलेगा कि क्या दिक्कत है। अब आ ही गया है मेरे पास, अब नियरेस्ट में ही आ गया हूँ मैं शोरूम के, और वीडियो में आपको दिखाऊंगा। नहीं यार, बेल्ट की तो आवाज़ आ रही है, ये तो बेल्ट की है। तो ये धक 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 आवाज़ आ रही है, यहाँ होता है इंजन वो यहाँ होता है। दुख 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 जो आ रही है, ये कहाँ से आ रही है यार। हाँ, ये गाइस, एक बार मैं अंदर से भी चेक करा देता हूँ, साउंड चेक करा देता हूँ। जैसे गाड़ी चल रही है तो कैसी आवाज़ इसके अंदर आ रही है। जैसे मैंने ये 4th गियर डाला हुआ है, आप देख पा रहे हो कुछ ऐसी साउंड आ रही है इसके अंदर। अगर आपको महसूस हो रहा हो क्या साउंड है। और वीडियो में तो आपने देख ही लिया होगा, छोटी सी वीडियो जो मैंने आपको यहाँ पे दी हुई है क्लिप बना के, उसमें आपने देख ही लिया होगा कैसी साउंड आ रही है। तो अभी मैं आ गया हूँ अपने महिंद्रा शोरूम पर। आप देख सकते हैं यहाँ पे महिंद्रा शोरूम ये रहा। और अभी फिर चेक करते हैं कि कैसा ये कैसे सॉल्व करते हैं इस दिक्कत को।